अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करना ठीक ठाक हो। मैं बिल्कुल खैर मैं शफाकत बलोच तुम वेखते पे हो मेरा YouTube चैनल पेंडू जट। अज तक करने मज़ेदार व्लॉग शुरू करने तो पहले जिन्हें अजे तक साढ़े चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी ना करें सब्सक्राइब। जनाब आज मैंने TCS ऑफिस जो फ़ोन आया कि तुहाडा आया पे गिफ्ट, ठीक है, तुहाडा TCS आया पे तो उन्होंने जाके रिसीव कर लो। तो मैं जनाब हुण जा रहा उकाड़े, इतों तकरीबन है कोई 35-40 किलोमीटर। तो फिर जनाब असी मोटरसाइकिल ते बह चुके हैं ते असी हुण जा रहे हैं उकाड़ा। सिर्फ तेल पवा दे हैं। तेल पवाना है। हाँ 250 का। लोकेशन लाई हुई है दिया जनाब, अगों ट्रेन आई है तो हम दफ्तर जा रहे हैं। अगले फैसलाबाद रोड से दफ्तर है, उत्थे TCS ऑफिस। कोई 6-7 घंटे जरा ना असी खज्जल खुआर होने के बावजूद सानू TCS ऑफिस लग गया। असी ना अपना पार्सल रिसीव करके आ रहे हैं। ये की है मैं घर जाके भी कहने, ठीक है। बाकी मैं आते असी बड़ा खज्जल खुआर होए, पहली बारी TCS ऑफिस गए, ठीक है। सानू गाले अपने शहर बड़ा पुराना ऑफिस गए, ठीक है। वीडियो घर जाके की है। जनाब आया सी घर पहुंच आए, पार्सल साडा आ गया तो हुणे निकलने अनबॉक्सिंग तुहानू विखाइने की है। बहुत ही जनाब प्यारे दोस्त हैं मेरे, उन्होंने मेरे वास्ते गलाया है। थैंक यू भाई। खोल जानी है अनबॉक्सिंग की, टेपां टूपां बड़ियां लाइयां।
शादियां जिवें सालियां गिफ्ट नहीं दे दिया उन्हें बात सानू पैक किया होया है। जनाब पर्ची है इहदे मेरा नाम भी लिखा होया शफाकत बलोच उर्फ पेंडू जट। ये तो टेपा ही बढ़िया लगी है नाल तो बढ़िया टेपा। जनाब ये सेल्फ स्टिक चेक कर जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दिखावा 1 2 3 माशाल्लाह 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 चेक कर जनाब। चोर की है कि जनाब केबल है पता नहीं केबल के चीज वास्ते ठीक है। इन्हें करना है ओपन खोलने की मैं पता नहीं। वाह वाह क्या कहना सुभान। माशाल्लाह माशाल्लाह देखो जनाब ठीक है चेक करो जनाब। ये जनाब सेल्फ स्टिक है जनाब साडी जनाब रिमोट है इनका किवें चलनी है पता ही कोई नहीं ठीक है। चेक करो कितनी लंबी जनाब सेल्फ स्टिक है अपने बटन शटन कोई चलाइए एक बार थले करिए भाई तो पता सारी कोई नहीं किवें चलती।